Hello everyone, my name is Hardik Kumar. As you all know that 8 March is the day for women, so I wish you a happy woman day. Today I am going to speak with a beautiful, calm nature, Ms. Visha Prabhjot ma'am, assistant professor at ISF College of Pharmacy. So hello ma'am, how are you? Hello Hardik, I'm fine. So ma'am, I would like to ask you about the Women's Day. Okay, thank you first of all for giving the opportunity to speak about International Women's Day. It is a day that is 8th March, which is celebrated worldwide as International Women's Day, which is a day of empowerment of women for their contribution to the society. For this, in this regard, I would like to congratulate every woman worldwide for their own celebration, that is Happy Women's Day. I would also like to say that all the very best beautiful ladies, and keep going on and always say yes, we can do each and every goal and we can achieve everything alike men. All the very best and enjoy your day. So today we are going to celebrate a Woman Day in ISF College of Pharmacy. Let's see. Today's event, Dr. G.D. Gupta, Director ISFCP Moga, and Dr. R.K. Narayan sir, Vice Principal, and all the dignitaries and my dear students and non-teaching staff. First of all, I would like to say that, ask you why we have come here today. Just we have to gather here and celebrate International Women's Day that commences on every 8th March of a year. As a mother, as a wife, as a sister, as a daughter, as a friend, as a doctor, teacher, or as an entrepreneur, there are several ways in which we the women make life awesome and fantastic for the humanity. So as we celebrate Women's Day today, I thank all women for being so fantabulous and request them to be their usual blockbuster self. Unfortunately, the world has not been very kind in recognizing our potential and worth in past, and women continue to be denied equality and their rights in several countries and even the global superpowers including the USA and China have faltered in ensuring gender equality. I really thank our worthy chairman sir, director sir, Narayan sir, other male faculty members specifically who have ensured my and in fact every female faculty at ISF and provided me a golden opportunity to thrive and prosper.
I would quote Swami Vivekananda to reiterate the necessity of women empowerment. There is no chance of welfare of the world unless the condition of women is improved. It is not possible for a bird to fly on one wing. Once again, a very happy Women's Day to all of you. Beautiful ladies sitting in front of me. A very good morning to all of you. The Women's Day. It's a just day we can say, it is not day. Pura saal hi hamara hai. But aaj Women's Day ke avsar pe, I'll congratulate each and every woman of the world, the India, the happy Women's Day. Theme of the Women's Day 2020, that is E for Equal. That means the gender equality, it's an equal word as a able word. That means if we want to grow 100%, we have to first prosper. We have to, you can say, give the equal opportunity to 50% of the world, that is the women. And 2020 ka jo main theme raha hai, women day ke usme, that is for the women achievement and the women visibility in the world. That is the theme of 2020. Okay, like what achievements women are having, especially I'm talking about the Indian women in the 2020. Women is a power. It's a power, that means a woman is power in what means ki like the, if the opportunity is given, every time we are searching for the, if the opportunity is given, it is not like that. The opportunity hume khud ko leni padti hai aur isme kuch aur that means the theme again ki hume, we have to help the women in such a way unko help to earn and to learn. That is again a 2020 theme. जो इस हॉल में सारी फीमेल्स बैठी हुई हैं वो सारी ऐसी फीमेल्स हैं जो कि बहुत ही अच्छी सोसाइटी से और एबल वर्ल्ड से आई हैं. नाउ इट्स आवर मॉरल रिस्पॉन्सिबिलिटी टू हेल्प द अंडर प्रिविलेज्ड फीमेल ऑफ द सोसाइटी. अगर मैं 2020 में बात करूँ विजिबिलिटी और अचीवमेंट की, उसमें कुछ फीमेल्स के नाम आई वुड लाइक टू से. 2020 में पद्मश्री अवार्ड मिला है मैडम उषा चमार को. शी इज़ द फीमेल जो कि 7 साल की उम्र में वो गार्बेज जो टॉयलेट वाला कूड़ा होती थी वो उठाती थी. एंड शी गॉट मैरिड एट द एज ऑफ 10. दैट मीन्स इट कुड से कि एट द एज ऑफ 10 उसकी शादी हो गई है और उसके बाद भी आज वो सुलभ भारत की तरफ, वो शी इज द प्रेजिडेंट ऑफ द सुलभ भारत. दैट मीन्स हम किसी काम को छोटा कहें वो छोटा नहीं है. हमें अपनी अपनी एबिलिटीज को पहचानना है. And if I'm talking about the badminton player, that is again the one Sania Nehwal, and she is the one जिसको to एक ही first अपनी Indian female है जिसको मिला है Olympic में, जिसने award लिया है. She is the only female in Indian, and that is again the female. अगर हम बात करें ये जो हमारी females हैं, हम हमेशा आपने हक के लिए लड़ती रहती हैं, बट हक से ज़्यादा हमें करना क्या है, दैट इज़ टू बी मोर टेकन केयर ऑफ. अगर हमें अभी तक क्या रहता है कि दी फीमेल्स आर इक्वल, बट आई से दे आर मच मोर हायर देन दी मेल्स, बिकॉज दैट इज़ वाई दे. अगर हमें उस लेवल को अटेन करना है तो हमारी सोसाइटी के प्रति, हमारे पेरेंट्स के प्रति, हमारे प्रोफेशन के प्रति, हमारी फैमिली के प्रति कुछ जिम्मेवारियाँ एड ऑन होती हैं. और आज की लड़की को मैं ये कहूँगी कि अगर हम अपने पास में सब कुछ ये मिला है तो हम उसको एक पॉजिटिव डायरेक्शन में लेके जाएं, रादर देन कि लड़के क्या कर रहे हैं हम उनके पीछे भागें या जो वो कर रहे हैं हम उनके लिए जाएं. वो ज़रूरी नहीं है, बट वी हैव टू जस्ट लुक इन टू आर सेल्फ कि हमारी स्ट्रेंथ क्या है और अपनी फैमिली को, अपनी सोसाइटी को, अपनी कंट्री को ऊपर कैसे लेके जा सकती हैं. टुडे वुमेन हैज स्टार्टेड रियलाइजिंग देयर स्ट्रेंथ एंड एबिलिटीज. Today, women is no longer dependent and just self-reliant and independent in every aspect and are capable of doing equally to men. We have to respect women, not just because of their gender, but their own identity. So, think equal, build smart, innovate for the एक छोटी सी पंक्तियों के द्वारा मैं कविता सुनाना चाहती हूँ आपको नारी के लिए. कोमल है कमजोर नहीं तू, शक्ति का नाम ही नारी है. जब को जीवन देने वाली मौत भी तुझसे हारी है.
सत्यों के नाम पे तुझे जलाया, नीरा के नाम पे जहर पिलाया, सीता जैसी अग्नि परीक्षा आज भी जग में जारी है। कोमल है कमजोर नहीं, तू शक्ति का नाम ही नारी है। इल्म हुनर में दिल दिमाग में किसी बात में कम तो नहीं, पुरुषों वाले सारे ही अधिकारों की अधिकारी है। कोमल है कमजोर नहीं, तू शक्ति का नाम ही नारी है। बहुत हो चुका अब मत सहना, तुझे इतिहास बदलना है। नारी को कोई कह ना पाए, अबला है बेचारी है। कोमल है कमजोर नहीं, तू शक्ति का नाम ही नारी है। जग को जीवन देने वाली मौत भी तुझसे हारी है। अंगना में फिर आ जा रे, ओरी चिड़ैया नन्ही सी चिड़िया, अंगना में फिर आ जा रे। अंधियारा पार्टी दी थी तो मैंने आज बोला फिर से बोल दो सभी को सुना। पला दसो ता सही, पला दसो ता सही, उस लड़की दा कौन कातल है जो कस्कदी होई रोटी ते कपड़े नू। आज समय दे वासो तुसी ही दसो कौन कातल है। टुटे जे एक तारे विच्चों, कान्या दे एक वाड़े विच्चों, निकल पई मटियार अकली, पैसा पैसा मंगन चली। थोड़ी दूर अगेरे जाके बोली एदा हाथ उठा के, बाबूजी बाबूजी एक दे दो पैसा। बाबू आखदा कैसा पैसा, इत्थे कोई टकसाल नहीं है, खोके लैंदा माल नहीं है, मेहनत नाल कमाया पैसा, एनी एवें आया पैसा। जे तू मेथों पैसा लेके ढिड अपने दी अग बुझाउणी, तां फिर रूप तो लीरा ला दे, जोग नूं तू इउं सजा लै। है मंजूर, है मंजूर तां लै लै पैसा, नहीं तां अपने राहे पै जा। बाबू दियो सुन के गल पूरी शमशम करके रोई, छेती देने भज के ओ अगले चौक च जा खड़ोई। सोचन लगी मैं नानक अवतार नू जनिया, भगत सिंह सरदार नू जनिया। इदां गल्लां करदी करदी होके होले भरदी भरदी, टिड्डो भुखी गुस्सा खा गई, भज के गड्डी थल्ले आ गई। दसो दसो पार दे लोको की पारदा इही कल्चर, जे पारदा इही कल्चर तां लांत है इस भारत उत्ते, लांत है हिंदुस्तान दे उत्ते, लांत है हिंदुस्तान दे। We can raise families and build business and be proud of all we have achieved. Don't let anybody tell you that there are paths set for you to follow. A leader girl with a passion is an inspiring woman of tomorrow. So ladies, stand up and be counted. Smile at how far we have come and cherish every single day as a daughter, as a friend, as a wife, as a companion, as a mother. At the end, I would like to say few words. मैं स्त्री हूँ, भगवान को भी अपने गर्भ में रखती हूँ। मैं स्त्री हूँ, भगवान को भी अपने गर्भ में रखने की ताकत रखती हूँ। कितना भी मुझे कुचलो, मैं गर्भ से अपने सर को उठाकर चलना सकती हूँ। मैं कितना भी मुझे कुचलो, मैं गर्भ से अपने सर को उठाकर चलती हूँ। मैंने अभी अभी कुछ लिखा है तो मैं आप सबको सुनाना चाहती हूँ। आई होप सबको पसंद आए।
लड़की हो तुम ये कर नहीं सकती, लड़की हो तुम ऐसे खा नहीं सकती, लड़की हो तुम ऐसे बैठ नहीं सकती, लड़की हो तुम ऐसे जा नहीं सकती। जाओगी अगर तुम बाहर तो लोग क्या कहेंगे हजार। और आज की हमारी सोच में हजारों की भीड़ की मुझे परवाह नहीं, बुलंद हूँ मैं मुझे किसी की चाह नहीं, आगे बढ़ रही हूँ मैं खुद के दम पर, क्योंकि ख्वाहिश ना अब मेरी कम होगी, दुनिया की भीड़ में ना मेरी आंखें नम होंगी। सोच अगर तुम्हारी छोटी है तो पहुंच मेरी भी हिमालय की चोटी है। रुकना नहीं है मुझे किसी के कहने पर, झुकना नहीं है मुझे किसी के आगे रहने पर, क्योंकि मंजिल ना अब मेरी सिर्फ तुम तक होगी, अब रास्ता भी मैं हूँ और मंजिल भी। I, Manvi, and I, Shruti, a Farmi second year, would like to recite a poem on International Women's Day. Today is a celebration for women all around the world. Ladies who have dared to dream big ever since they were little girls. For the diversity and talent that lie within a feminine heart. For the courage and determination that prevent us from falling apart. We can raise family and build businesses and be proud of all we have achieved. Where once over visions of that scale could never have been believed. Ladies, stand up and be counted. Smile at how far we have come and cherish every single day of your life as a daughter, wife, companion or a mother. Don't let anybody tell you that there are set paths for you to follow. As a little girl with a passion is an inspiring woman of tomorrow. So celebrate all women and acknowledge all the great things they do. And tell a lady close to your heart just how much she means to you. Thank you. So in my point of view, कोई भी हमारे लिए कुछ नहीं कर सकता until and unless हम अपने आप को नहीं बदलते. Means the all responsibilities at the shoulder of ourselves. हमें अपने आप को खुद चेंज करना है. जो जितनी भी गर्ल्स यहाँ बैठी हैं, वी ऑल आर वेरी मच ब्लेस्ड कि हम इतनी अच्छी फैमिलीज में हैं जिन्होंने हमें इतनी अच्छी हायर एजुकेशन लेने के लिए हम यहाँ बैठे हैं. बट बहुत सारी सोसाइटी में अभी भी बहुत सारी ऐसी गर्ल्स हैं जिनको ये अपॉर्चुनिटी नहीं मिलती. ठीक है, तो उनके लिए हम क्या कर सकते हैं? मोर ओवर, चाहे हम आजकल गर्ल्स ये कहते हैं कि जितना मर्जी पढ़ लिख लो, और उसके बाद डोमेस्टिक वायलेंस एंड अदर जो कुछ ऐसी हमारी सोसाइटी में प्रॉब्लम्स हैं जिनसे गर्ल्स आज की लाइफ में पीछे रह जाती हैं, दैट इज जैसे एक आजकल रेप के इतने केसेस जो आ रहे हैं, तो उसके लिए भी और डोमेस्टिक वायलेंस से बचने के लिए भी क्या रिक्वायरमेंट है कि हम अपने आप को किस तरह से स्ट्रॉन्ग करें, हम अपने आप को किस तरह से कॉन्फिडेंट करें, हमें अपनी मोरल वैल्यूज को, अपने एथिक्स को, अपने संस्कारों को इतना ऊंचा रखना है कि कोई भी हमें हमारे आगे आने वाले करियर में, हमारे आगे आने वाले फ्यूचर में हमें उसको हम मतलब पीछे ना रह सके अगर हम अपने आप को एक बोल्ड रखेंगे. मेरा तो ऐसा विचार था नहीं पहले बोलने का, लेकिन जब मैंने देखा कि हमारे कुलीग्स और ये छोटी बच्चियां अपने विचार रख रही हैं, तो वुमेन एम्पावर डे, वुमेन इंटरनेशनल वुमेन डे पे मेरे को अपने हक के लिए स्टेज पे आना पड़ा. हॉल में 100 के करीब बच्चियां हैं ना, जेंट्स में देखें तो गुरमीत सर और हम, इनमें से हार्डली मेरे ख्याल से 4-5 या 7-8 होंगे नॉन टीचिंग मिला के मेरिट, बाकी सब अन. हम बात करते हैं जैसे सुबीर मैडम ने कहा कि हम अपने हक की बात करते हैं, नहीं करनी हक की बात. अगर कल्चर में कोई खराबी है तो वो कल्चर कौन खराब कर रहा है? घर में बहू से सबसे ज्यादा लड़ाई किसकी होती है? लेडी है. ससुराल में जाएं, जुमाई को सबसे ज्यादा प्यार कौन करता है? जुमाई की सबसे ज्यादा सेवा कौन करता है? मेरे घर में पोत्र हो पोत्री ना हो, सबसे ज्यादा इच्छा किसकी रहती है? बेटा ये चीजें आपने चेंज कर ली, अपने घर में सोच चेंज करो,
अपने मोहल्ले में सोच चेंज करो, दुनिया में सोच अपने आप ही चेंज हो जाए। मैडम ने कहा कि रेप केस होते हैं, क्यों रेप केस होते हैं? अरे रेशो चेंज हो गई है, 5 लड़के के अगेंस्ट 1 लड़की है, वो क्या करेगी लड़की से? ना मरने दो लड़की को, जब 5 लड़कियां होंगी 1 लड़का होगा, मजाल है कोई छेड़ भी जाए आपको, कुछ कह भी जाए, मतलब ही नहीं। जेंट्स में बहुत ज्यादा चेंजेस आई हैं, स्पेशली मैं अपनी बात बताता हूं। जब मेरी शादी हुई थी तो मैं मतलब ऐसा था घर में कि मैं गिलास भी नहीं उठाता था, पानी पिया गिलास रख दिया, ये गिलास उठा लेना भी। आज की डेट में सुबह सारे टिफिन पैक करना, सब्जी बन रही है तो सब्जी काट देना साथ में, चाहे थके 7 बजे गए पता नहीं सब्जी बनाने लगे, चलो सब्जी काट। चेंजेस की जितना प्यार मैं अपनी बेटी से करता हूं, शायद उतना हो सकता है कि उतना वो करती हो मेरी वाइफ, लेकिन बंदिशें मेरे से कई गुना ज्यादा वो अपनी बेटी पे लगाती है। तो ये बंदिशें भी कौन लगाता है? लेडीज। तो आप अपने पहले जो है अपना मोहल्ला अपना घर उसमें ये सोच कर लीजिए। आप में से बहुत सारी लड़कियां ऐसी होंगी, मैं उनको अगर पूछूंगा कि आपसे घर में प्यार ज्यादा कौन करता है तो पापा के लिए हाथ खड़ा होगा, है ना? कितने हैं जो पापा जिनको ज्यादा प्यार करते हैं? मतलब ऐसा नहीं कि घर में मैं झगड़ा करवाना चाहता हूँ आपका, आइए देखिए, ठीक है। तो ये जो इक्वालिटी की बात है या जो हम कहते हैं कि वितकरा करते हैं या पार्शियलिटी होती है, वो लेडीज ही पैदा करती हैं, है ना? वो नहीं होना चाहिए। वो सोच बदल दोगे तो जमाना बदल जाएगा। गवर्नमेंट बहुत कुछ कर रही है, सिंगल गर्ल चाइल्ड है स्कीम है, स्कॉलरशिप 3600 स्कॉलरशिप है। अगर जॉब के लिए है तो परसेंटेज उन्होंने रख दिया भी, हाँ भी इतने परसेंट वुमेन होने चाहिए। कोई भी कमेटी हमारे कॉलेज में कोई भी कमेटी बनती है, ठीक है, तो हम उसमें कहते हैं कि हाँ भी इतने परसेंट उसमें वुमेन होने चाहिए। इवन कोई फोटोग्राफ भी होता है तो हमारी ये इच्छा होती है कि इस फोटोग्राफ में कम से कम 2-3 लेडीज दिखाई दें, ऐसा ना हो कि लोग कहें, जब खबर आए तो लोग कहें भी यार यहां तो सारे जेंट्स ही हैं। यहां तक सोचते हैं। अगर हम सोच नहीं बदलेंगे, मेरे को पता है कि जब नवरात्रों की बात की, जब नवरात्रे होते हैं तो कम से कम 1 घंटा मेरे को कंजक ढूंढने में लगता है अपने मोहल्ले में। दूसरे मोहल्ले से जाके मैं लेके आता हूँ बिटिया भी, हाँ जी हमारे जो कंजक आके बैठे, 9 लड़कियां इकट्ठी करनी एक मोहल्ले में मुश्किल हो जाती है। तो ये सोच बदलो, पहले जैसे कहते हैं पहले नंबर फिर क्वालिटी। तो अपने आप ही आपकी जो पावर है अपने आप ही बन जाएगी। अगर आपका नंबर ज्यादा है तो आपकी पावर जो है वो अपने आप बन जाएगी। तो मेरा एक ही मैसेज है कि आप अपने घर में सोच बदलो, अपने मोहल्ले में सोच बदलो, दुनिया अपने आप आपके लिए बदल जाएगी। थैंक यू। गुड मॉर्निंग एवरीवन। अंतर्राष्ट्रीय वुमेन्स डे पर पूरी नारी शक्ति को बहुत बहुत नमन प्रणाम और ढेर सारी शुभकामनाएं। आज के इस अहम मौके पर मुख्य अतिथि के रूप में हमारे बीच डॉक्टर मुस्कान गर्ग का मैं बहुत तहे दिल से स्वागत करता हूं, अभिनंदन करता हूं। आज इस मौके पर हमें आप लोगों ने बुलाया, इसका मैं धन्यवाद करता हूं। SPR की प्रेसिडेंट डॉक्टर पूजा, वाइस प्रेसिडेंट डेजी अरोड़ा और SPR के पदाधिकारीगण, NSS की यूनिट के डॉक्टर गुरमीत सिंह जी, जिन्होंने इस आयोजन को किया। जब मैंने सारी प्रक्रिया को देखा कि आज इस फंक्शन में और इस पूरे ऑर्गेनाइजेशन में निसंदेह एक ऊर्जा, एक सशक्तिकरण का रूप नजर आ रहा था, और उसका कारण यही होता है कि आज हमारा पूरा समाज जागृत हो चुका है और उस जागृति के परिणाम हमारे सामने नजर आने लगे। जैसा कि मैं यहाँ पर एक पिक्चर देख रहा था, ऐसे ही मन में विचार आया, इस पिक्चर को देखिए, आपकी एक महिला है जो आगे बढ़ रही है,
और उसने पीछे हाथ को रोक रखा है। तो ऐसे ही मन में विचार आया, ठहरो, अभी मार्ग में पत्थर है। उसने रोक दिया, चाहे लेडीज हो चाहे जेंट्स हो, ठहरो, मार्ग में पत्थर है, इनमें पत्थरों को घिस घिस कर रेत में बनाऊंगी, प्रशस्त करूंगी अच्छा मार्ग, फिर सबको साथ ले जाऊंगी, फिर सबको साथ ले जाऊंगी। मैं भारी हूं, मैं कमजोर नहीं। एक मैंने एक वर्ड लिखा, शायद मुझे लगे ठीक है या नहीं है, कोमल है कमजोर नहीं, सहमी है पर डरी नहीं। और जो अक्सर कहते हैं मैं रोचक हूं पर चीज नहीं, मैं रोचक हूं पर चीज नहीं, जिस घर में नारी होती है, जिस घर में लड़की होती है, उस घर का एक माहौल, एक एनर्जी बहुत डिफरेंट होती है। जैसा कि अभी नारंग जी ने कहा ही है, अमूमन मैं भी कहता हूँ, जिन ऑफिस में, जिन डिपार्टमेंट्स में अगर एक भी लड़की होती है तो उसकी एक गरिमा और इसका एक सिस्टम होता है, वो निशंदेह बहुत अच्छा होता है। और एक बहुत ही आप एक कहें जिसको डिसिप्लिन होता है। फिर डेजी मैडम ने बहुत सारी चीज़ों को यहाँ इंक्लूड किया कि वी ऑल आर द रिस्पॉन्सिबल, अगर कहीं भी कोई घटना दुर्घटना होती है तो काफ़ी हद तक हम खुद भी जिम्मेवार रहते हैं। तो आइसोलेटेड होने की ज़रूरत नहीं है। कहा चॉकलेट डे आया, अब बॉयफ्रेंड कह रहा मैं आपको घुमाने ले जा रहा हूँ। अरे घुमाने के लिए ढेर सारे गार्डन हैं, ढेर सारी जगह हैं, तो आइसोलेटेड जगह पे हम क्यों जाना चाहते हैं? और जब हम वहाँ जाते हैं तो किसी ना किसी कारण से हम कोई ना कोई एक्सीडेंट का शिकार हो जाते हैं, और वो एग्जाम्पल हमारे समाज में।